सीएनजी की गाड़ी में ऐसे थोड़ा लगा नहीं कि घबराई नहीं क्या भाई स्टेज में? सब यही कह रहे थे कि सीएनजी गाड़ी एग्जॉस्ट मत लगवा, ये मत करवा, फट जाएगी, पर कोई नहीं, थोड़ा सा लाइफ में तो करना चाहिए डेयर। अभी कोई फर्क नहीं पड़ा मतलब कुछ गाड़ी फर्क का ना, नहीं। पिकअप वगैरह कुछ इंक्रीज हुआ हो भाई? हाँ, पिकअप थोड़ा अच्छा इंक्रीज हुआ है इसका। अच्छा, मतलब जो पुल होता है स्टार्टिंग का वो थोड़ा हाँ, इंक्रीज हो वो गया। आया है। एवरेज वगैरह में कितना कुछ फर्क आ गया भाई? एवरेज में नॉर्मल एग्जॉस्ट बिना एग्जॉस्ट के चलाओ तो 150 चलती है, और एग्जॉस्ट के साथ चलाओ तो वही 120 110 चलती है। अच्छा, वेलवेट्रॉनिक लगा हुआ बटन से ऑन ऑफ हो जाता है वैसे? हाँ जी। वैसे कोई दिक्कत आती नहीं गाड़ी के अंदर उस नहीं। तरीके की, मतलब कि भाई पुलिस वगैरह वाले रुकवाए इलीगल हो, नहीं, नहीं बटन ऐसा। दबाओ बंद हो जाएगा, बटन दबाओ ऑन हो जाता है?